Hello guys and welcome back to the channel. My name is Nishant Srivastava and I am the verbal ability guide for your IP MAT and CUT UG entrance examinations. If you are facing any problem for any details and query, you can call us at 752-483-3567. The telegram link is in the description box, and if you are not able to find via description, you can just search IIM Blaster on telegram. Without spaces in small case, you will get the link. Okay, so आज हम लोग अपना mock series continue कर रहे हैं. Mock session 4 लेके मैं आपके सामने आया हूँ आज. So वही चीजें रहेंगी. 10 पहले वो cap के words रहेंगे, then एक RC रहेगा, कुछ फिर fillers वाले question रहेंगे, एक paragraph based questions है. Around 16 to 17 total questions हैं आपके सामने. And this will surely help in your upcoming IP MAT and CUT exam preparations. So let's move forward to our first word of the day, that is prominence. So prominence, the meaning of the word is the state of being important, well known or noticeable. You can just remember the word noticeable, or you can just remember state of being important. When someone is well known, you can just learn this, it will be more than enough. Prominence, well known. Okay, now synonyms ki baat karunga, to fame, eminence, importance, distinction, notability and prestige, both all are, these are common words, you can easily understand them. Example, the city rise to the prominence as the port began in the early 19th century, when the port began in the 19th century, the city rise its importance. Okay, so yeah, we can say the city rise to its fame. The city rise to its fame. Next word is rhetoric. Rhetoric meaning a way of speaking or writing that is intended to impress or influence. When we speak or write that is to influence someone is called rhetoric. You can just remember the way of speaking or writing impress or influence someone. Okay, synonyms, oratory, important, eloquence, important, diction and delivery are just common words. You just remember oratory and eloquence. And example, he made no answer to the president's question, which had been rhetorical in any case. He has made no answer in the president's question, which had been रिटोरिकल इन एनी केस. मतलब उन्होंने कोई भी आंसर नहीं दिया है प्रेसिडेंट के क्वेश्चन का, विच हैज बीन रिटोरिकल मीन्स टू इम्प्रेस द प्रेसिडेंट इन एनी केस. प्रेसिडेंट हैज नॉट गिवन द आंसर टू द रिटोरिकल क्वेश्चंस. नाउ नेक्स्ट वर्ड इज स्पूरियस. स्पूरियस की मीनिंग क्या होगी? स्पूरियस भी कह सकते हैं, स्पूरियस भी कह सकते हैं, एज यू विश. It's a false or all the seem to be genuine. Something that is false, but it is seeming to be genuine. एक synonyms की बात करूँगा, तो it is bogus, fake, factious, counterfeit, fraudulent, sham, mocked, contrived, all are just common words. Example, he was arrested in 1979 on spurious corruption charges. Corruption, spurious मतलब false corruption charges में he was arrested in 1979. That's the meaning of the example. It is an important word. I should mark earlier. Now moving further, the next word is contemporary. Contemporary की meaning बहुत लोगों को पता होगी. इसका मतलब हिंदी में होता है समकक्ष. अब मैं इंग्लिश में बताता हूँ क्या होता है. It is belonging to the same time period. When something is belonging to the same time period, we can say it's contemporary. Okay, so example ki baat se pehle we go to the synonyms. Synonyms are peer. Peer matlab saath saath, fellow, coeval, important, immediate and extent. Extent you can learn, but it's a common word, so I will not suggest. Coeval, yeah, is a important one. Example, it is an absurd notion that early cave dwellers were contemporary with the dinosaurs.
इट इज एब्सर्ड, एब्सर्ड मतलब इट इज नॉट ट्रू और अगेंस्ट द ट्रू जेन्युइन फैक्ट्स. इट इज एब्सर्ड नोशन, नोशन मतलब इट इज अ फीलिंग और थॉट. नोशन वी कैन से थॉट. It is an absurd, it is an absurd notion that early cave dwellers, the early cave dwellers, dwellers मतलब जो cave में रहते थे, were contemporary किसके साथ थे? Dinosaurs के साथ में थे. मतलब they belong to the same time as were dinosaur and this is an absurd notion. Okay, let's move to the next word that is loomed. Loomed meaning क्या होता है? To appear as a shape that is not clear in a way that seems to be frightening. Simple language में मैं आपको बताऊं तो it is something that is frightening और absurd shape का. It is of absurd shape plus frightening. तरापना है. ठीक है? This is the simple meaning. Synonyms. Important synonyms हैं इसके. Impend, menace, threaten. Threaten common है. इम्पेंड और मेनेस आपको याद करने पड़ेंगे. एग्जाम्पल, मार्था वॉन्टेड टू टेक इट इजी फॉर अ वीक बट द बार एग्जाम लूम्ड लार्ज. मतलब मार्था वॉन्टेड टू टेक इट इजी फॉर द वीक, शी वॉन्टेड इजी फॉर द वीक मतलब कूल डाउन करना चाहती थी, बट द बार एग्जाम कोई एग्जामिनेशन होगा लूम्ड लार्ज मतलब दिखने में फ्राइटेंड और बड़ा एब्सर्ड तरीके का था, इसलिए वो डर गई एग्जाम के उससे. फियर ऑफ एग्जाम कह सकते हैं. नेक्स्ट इज डिस्कोर्स, मीनिंग अ लार्ज एंड अ सीरियस डिस्कशन ऑन सब्जेक्ट इन स्पीच और राइटिंग. यू कैन जस्ट इजी रिमेंबर अ लार्ज एंड सीरियस डिस्कशन ऑफ समथिंग या ऑफ अ सब्जेक्ट. सिनोनिम्स, डिस्कशन कॉमन, कन्वर्सेशन कॉमन, डायलॉग टॉक. सर्मोनाइज इज नॉन कॉमन, यू नीड टू लर्न. एक्सपेक्टेट ये भी नॉन कॉमन. एग्जाम्पल, हैश थिंग्स, हैश टैग्स होना चाहिए यहाँ पे. आई थिंक इट्स हैश टैग्स. ओके, हैश टैग्स और हैश थिंग्स कोरस्पॉन्ड, आई थिंक हैश टैग्स ही है. हाँ, हैश टैग्स रिस्पॉन्ड विद अ लेंथी डिस्कोर्स ऑन मार्केटिंग स्ट्रेटजी. मतलब हैश टैग्स जो होते हैं वो रिस्पॉन्ड करते हैं विद अ लेंथी डिस्कोर्स. लेंथी डिस्कशन होता है उस पर, सीरियस लॉन्ग डिस्कशन ऑन द हैशटैग्स होता है जिससे मार्केटिंग स्ट्रेटजीज कनेक्टेड होती है. हैशटैग रिस्पॉन्ड विद अ लेंथी डिस्कोर्स ऑन मार्केटिंग स्ट्रेटजी. आई थिंक इट्स नॉट हैशटैग्स. ओके, लेट मी करेक्ट इट. ओके, इट्स हैशथिंग्स. हैशथिंग इज अ राइटर. ठीक है. हाँ, हैशथिंग्स रिस्पॉन्ड टू द लेंथी डिस्कोर्स ऑन मार्केटिंग स्ट्रेटजीज. मतलब उन्होंने एक लेंथी डिस्कशन किया है अपने सब्जेक्ट पे जो कि था मार्केटिंग स्ट्रेटजीज पे बेस्ड. ओके, सॉरी, ये हैशथिंग्स है, हैशटैग्स नहीं है. ओके, नेक्स्ट वर्ड इज ब्लेटेंट. ब्लेटेंट वेरी क्लियर एंड ऑब्वियस, आप लोग बहुत लोगों को पता होगा. इट्स वेरी कॉमन वर्ड, कॉमन है ये. ठीक है, सिनोनिम्स की बात करूंगा तो इंपॉर्टेंट वन फ्लैग्रेंट, ग्लैरिंग कॉमन, ऑब्वियस, अनडिस्गाइज्ड, ओवर्ट, पैल्पेबल. पैल्पेबल, इट इज पैल्पेबल. ओके, जस्ट प्रोनाउंसिएशन पैल्पेबल. ओके, फ्लैग्रेंट एंड ओवर्ट, ये तीन वर्ड आपको याद रखने हैं ब्लेटेंट के सिनोनिम्स. एग्जाम्पल, द होल एपिसोड वॉज अ ब्लेटेंट अटेम्प्ट टू गेन पब्लिसिटी. पूरा जो भी एपिसोड था वॉट एन क्लियर अटेम्प्ट टू गेन पब्लिसिटी. इजी एग्जाम्पल, डुबियस. नेक्स्ट वर्ड इज डुबियस. डुबियस मतलब समथिंग दैट इज नॉट सर्टेन और श्योर ऑफ. इफ आई एम नॉट श्योर और सर्टेन ऑफ समथिंग, दैट इज आई एम डुबियस ऑफ समथिंग. सिनोनिम्स की बात अगर मैं करता हूँ, ऑब्वियसली डाउटफुल, वेवरिंग, डॉक्जी, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है. अनश्योर, अनसर्टेन कॉमन है. एग्जाम्पल की बात करता हूँ, My parents were dubious about it at first, but we soon convinced them for our marriage. My parents were dubious, not certain about it at first, but we soon convinced them for our marriage. Common word, सब चीजें बिल्कुल common है इसमें, easily understandable है. Next word is philanthropic.
ये वर्ड फिलेंट्रोपिक जो है वो फिलेंट्रोपिस्ट से निकला हुआ है. फिलेंट्रोपिस्ट एक पर्सन होता है विच गिव मनी और हेल्प पीपल यू आर पुअर सी कैन पे फॉर थिंग्स म्यूजियम स्कूल, मतलब जो कि एक कह सकते हैं वी कैन से समाज सेवी, ठीक है, इज अ फिलेंट्रोपिक पर्सन. सिनोनिम्स की बात करूँ, बेनेवोलेंट, जनरस, चैरिटी, ह्यूमेटेरियन, ये कॉमन नहीं है. एल्टुरिस्टिक ये कॉमन नहीं है. बाउंटीफुल ये कॉमन नहीं है. म्यूनिफिसेंट ये कॉमन है. लिबरल कॉमन है. एग्जाम्पल की मैं बात करूँ तो आपको इसमें पहले एक मैं सिनोनिम्स में आपको याद करना है ये बाउंटीफुल एंड म्यूनिफिसेंट. एग्जाम्पल की मैं बात करूँ तो हिज कॉन्ट्रीब्यूशन टू द फिलेंट्रॉपिक कॉजेज हैव अर्न हिम अवार्ड्स. कॉमन इजिली अंडरस्टैंडेबल एग्जाम्पल, नॉट अ बिग डील. Prowess, last word of the day, 10th word, prowess. Prowess का meaning होता है having a great skill at doing something. If you are having a great skill at doing something, then it's called prowess. Example, skill, expertise, mastery. Important word is adroitness. Adroitness. Capability and talent. Example, the best and the brightest pupils competed to demonstrate their intellectual prowess. मतलब the best and the brightest pupils, मतलब लोग ने compete किया to demonstrate their intellectual skills, great skills, which they are good at. Now the next question is an RC question, but before moving that, I want to share some information with you. If you are practicing mock, then you can solve the free mock from our IIM Blaster app. ठीक है, Blaster है app. प्ले स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगी और इसको डाउनलोड करने का प्रोसेस एंड थिंग्स आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा और फर्स्ट कमेंट भी आप चेक कर सकते हैं. इसके लिए आपको वहां पे मिल जाएगी सब चीज़ें. यू कैन सी द वीडियो एंड गो टू द ऐप एंड डाउनलोड द थिंग्स. अभी 7th मई तक इसमें एक ऑफर भी चल रहा है, दैट इज़ 199 पर मंथ फॉर ऑल द मॉक्स, मतलब एपीमैट एंड CUET. सो पहले आप फ्री लगाइए और आपको समझ में आता है. इफ़ यू लाइक द मॉक, इफ यू थिंक यू आर रेडी फॉर गिविंग मोर मॉक्स, देन यू कैन बाय दिस ऑल्सो. मूविंग फॉरवर्ड इज एन RC. नाउ प्लीज रीड द पैसेज बिलो एंड आंसर द क्वेश्चंस दैट फॉलो. ओके, सो आई विल बी रीडिंग द पैसेज फॉर यू, देन विल बी कंबाइंडली सॉल्विंग द क्वेश्चंस एंड आई विल बी डिवोटिंग सम टाइम टू यू फॉर solving the questions. Okay, so let's begin. If history doesn't follow any stable rules and if we cannot predict its future course, why study it? ठीक है, easily understandable है. It often seems the chief aim of the science is to predict the future. Common, ठीक है. Meteorologists are expected to forecast whether tomorrow it will bring rain or sunshine. Economists should know whether devaluing the currency will avert, the world avert, or participate in the economic crisis. Hold on, I'll give you meaning of the avert. Avert is something that is unpleasant. Thick. Or we can say avert is we can stopping something that is unpleasant. Or यहाँ पे context में match भी कर रहा है that economists should know whether they are devaluing the currency will stop something good or participate in the economic crisis. Good doctors foresee whether the chemotherapy or radiation therapy will be more successful in curing the lung cancer. Similarly, historians are asked to examine the action of our ancestors so that we can repeat their wise decisions and avoid their mistake. Very common. इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको English पढ़ के समझ में ना आए. It's all the words from above till now are very common and sentences can be easily understood. But it never worked like that because the present is just too different from the past. Okay, it is a waste of time to study Hannibal's tactics in the setting Hannibal tactics in the Second Punic War.
so as to copy them in the Third World War. He is giving this just an example that it is a waste of time to study the Hannibal tactics that he used in the Second Punic War to copy them. If happens the Third World War, we can copy. So aisa kuch nahi hai. It's a waste of time. What worked well in the cavalry battles? Cavalry ki meaning bahut logo nahi pata hogi. Cavalry are the people in the army that sit on the horses. Jo horse ridden army hoti hai use hum log cavalry kehte. Okay, so what worked well in the cavalry battles will not necessarily be much benefit in the cyber warfare. Okay, easy. Science is not just about predicting the future, though scholars in all the field often seek to broaden our horizons, okay, thereby opening before us new and unknown futures. Theek hai, scholars are on all the field seek to broaden our thinking horizons. Matlab yahan pe thinking ko depend kar raha, not the horizon that we see in the sun. It is thinking, thereby opening before us the new and unknown futures. Okay, this is especially proof of history. Though historians occasionally try their hand at prophecy with notable success, but zyada success unko nahi milta. Prophecy matlab hota bhavishyavani. The study of history aims above all to make us aware of the possibility that possibilities we don't normally consider. The study of history hoti hai that aims to make us aware of the possibility that we don't normally consider or don't normally see. Wo possibilities ko samne lane ka kaam history ka hota hai. Historians study the past not in order to repeat it but in order to liberate it from it. Historians past ko study karte hain because they can be liberated from it. We can learn from it and be good in the future, not to repeat it again and again. Okay, moving forward, each and every one of us has been born in into a given historical reality ruled by a particular norms and values. Okay, each of us has been born into a reality ruled by the norms, values and managed by unique economic and political system. Ek system ke dwara sab cheeze chalti hain. Okay, we take this reality for granted, obviously thinking that it is natural, inevitable, immutable. Ye sab word jo main bata raha hu, inevitable bahut common word hai, immutable common word hai, meaning iski pata honi chahiye. इनएविटेबल जो खत्म ना हो पाए, इम्यूटेबल जो म्यूटेट ना हो पाए, ओके, नेचुरल है. वी फॉरगेट दैट आवर वर्ल्ड्स वर क्रिएटेड बाय एन एक्सीडेंटल चेन ऑफ इवेंट्स एंड दैट हिस्ट्री शेप्ड नॉट ओनली आवर टेक्नोलॉजी, पॉलिटिक्स एंड सोसाइटी बट ऑल्सो आवर थॉट्स, फियर्स एंड ड्रीम्स. बिग बैंग थ्योरी के बारे में यह बात कर रहा है. द कोल्ड हैंड, ये देखिए यहाँ से इसने एक तरीके से एक फिलोसफिकल चीज यहाँ से बोली है. द कोल्ड हैंड ऑफ द पास्ट, जी फिलोसफिकल वो चीज़ होती है जो रियलिटी में नहीं होती लेकिन एक राइटर उसको अपने राइटिंग से एक्सप्रेस करता है. नाउ सी, द कोल्ड हैंड ऑफ द पास्ट इमर्जेस फ्रॉम द ग्रेव ऑफ आवर एंसेस्टर, ग्रिप्स अस बैक बाय द नेक एंड डायरेक्ट आवर ग्रेज टुवर्ड्स द सिंगल फ्यूचर. ठीक है, मतलब वो कह रहा है कि कोल्ड हैंड निकलता है पास्ट की ग्रेव से, जहाँ पे अपने एंसेस्टर जो है गर्दन से पकड़ते हैं और वापस ले जाते हैं टू सिंगल फ्यूचर. दैट्स यहाँ तक का उसने बोली फिलॉसफी झाड़ी है, वी कैन से दैट. ओके, वी हैव फेल्ट दैट अ ग्रिप फ्रॉम द मोमेंट वी वर बॉर्न. ये ग्रिप में हम लोगों ने तब से फील की जब से वी वर बॉर्न. सो वी अज्यूम दैट इट इज नेचुरल, इनएस्केपेबल, एस्केपेबल नहीं है, पार्ट ऑफ हु वी आर. देयरफॉर वी सेल्डम ट्राई टू शेक ourselves free and envision alternative future. इसीलिए अपने आप को फ्री समझते हैं और अल्टरनेटिव फ्यूचर्स निकालने की कोशिश में लगे रहते हैं. स्टडिंग हिस्ट्री एम्स टू लूजन द ग्रिप ऑफ द पास्ट. हिस्ट्री से क्या होता है ना, पास्ट की, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है क्योंकि आई थिंक ये यूज होना चाहिए आगे. स्टडिंग हिस्ट्री एम्स टू लूजन द ग्रिप ऑफ द पास्ट. हिस्ट्री पढ़ने से क्या होता है, पास्ट के बारे में पता चलता है, इससे हमारी पास्ट की नॉलेज बढ़ती है और पास्ट से ग्रिप छूटने का मौका मिलता है. इट इनेबल अस टू टर्न अवर हेड दिस वे एंड दैट एंड टू बिगिन टू नोटिस अस पॉसिबिलिटी दैट अवर एंसेस्टर्स कुड नॉट इमेजिन एंड द पॉसिबिलिटीज दैट अवर एंसेस्टर्स कुड नॉट इमेजिन. ऐसी चीज़ों को नोटिस करने के काम आता है. और वी डिंट वॉन्ट अस टू और दे डिंट वॉन्ट अस टू इमेजिन बाई ऑब्जर्विंग द एक्सीडेंटल चेन ऑफ इवेंट दैट लेड अस हियर.
we realize how our very thoughts and dreams took shape, and we can begin to think and dream differently. Studying history, important. Studying history will not tell us what to choose, but at least it gives us more options. End of the passage. अब इस पैसेज में बहुत से ऐसी लाइंस एंड बहुत से ऐसे पैरा होंगे जो आपको नहीं समझ में आए होंगे, या फिर यू वरंट एबल टू अंडरस्टैंड दैट, और कुछ वर्ड्स अंडरस्टैंडेबल नहीं होंगे, लेकिन यू आर जस्ट गोइंग टू गेट द एसेंस ऑफ द पैसेज. आपको पैसेज रटना नहीं है. यू नीड नॉट टू अंडरस्टैंड द होल पैसेज. आपको क्वेश्चन के कॉन्टेक्स्ट में पैसेज को देखना है. सो अब हम लोग चलते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ. तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है, एंड आई एम गिविंग यू जस्ट 30 सेकेंड्स टू डू द क्वेश्चन. अपने आप देखिए एंड देन डू द क्वेश्चन. रीड द ऑप्शंस वेरी केयरफुली बिफोर रीडिंग द क्वेश्चन. सो आई थिंक आप लोगों ने ऑप्शन तो पढ़ ही लिए होंगे. चलिए आगे बढ़ते हैं, बिकॉज टाइम ज़्यादा लग जाएगा, टाइम की कमी हो जाएगी. सो आप लोग पॉज करके भी एक बार को क्वेश्चन अगर आपने नहीं पढ़ा तो फिर से पढ़ेगा, पॉज करके पढ़ लीजिएगा वीडियो को. क्वेश्चन पढ़ते हैं. बेस्ड अपॉन द पैसेज, विच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन वुड बी द मोस्ट अप्रोप्रिएट फॉर सिटीजन्स टू लर्न हिस्ट्री. मोस्ट अप्रोप्रिएट फॉर सिटीजन्स टू लर्न हिस्ट्री. And we need to answer this question based upon the passage. ठीक है? Okay. Let's check option number one. क्या कह रहा है? British names of street in India should not be changed. वो ये कह रहा है, British names जो पुराने street में names थे India में, उसको change नहीं करना चाहिए. अगर ये statement को हम देखें, so ये बता रहा है कि नाम नहीं change करना चाहिए. और author ने clearly passage में ये mention किया है कि we should not stay with our past, we should come forward to the future also. Past को पढ़ के we need to learn but not stay with the past. तो यहाँ तो British नाम change नहीं कर रहा है, इसलिए past में टिक रहा है, तो ये option तो गलत हो गया. अब बचता है दूसरा option. Every street in India should display a plaque that lists all its previous names. Plaque मतलब कह सकते हैं board type का. ये अगर स्टेटमेंट इस आफ्टर सीइंग दिस स्टेटमेंट वी कैन से दैट एवरी इंडियन जो भी नाम आजकल आज तक के जो भी प्रेजेंट तक नाम रहे हैं, एंड वी शुड डिस्प्ले इट ऑन आवर बोर्ड. सो ये स्टेटमेंट मेरे हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा फिलहाल के लिए, बिकॉज ये कह रहा है कि प्रीवियस को कंसिडर करना है और आज तक के लिखने हैं, मतलब पास्ट भी है और प्लस इसमें फ्यूचर भी, फ्यूचर मतलब प्रेजेंट भी है या फ्यूचर भी है, प्रेजेंट प्लस फ्यूचर भी कंसिडर कर रहा है वो. सो ये स्टेटमेंट, और अगर हम आरसी को कंसिडर करें तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट बैठ रहा है. पास्ट प्रेजेंट और आने वाले फ्यूचर की भी बात कर रहा है यहाँ पे, तो स्टेटमेंट को फिलहाल के लिए करेक्ट मान के आगे बढ़ते हैं. ब्रिटिश नेम्स ऑफ द स्ट्रीट इन इंडिया शुड बी चेंज टू द इंडियन नेम्स अलोंग विद एक्सप्लेनेशन ऑफ देयर हिस्ट्री. अब देखो यहाँ पे कह रहा है ब्रिटिश नेम चेंज कर देने चाहिए, लेकिन यहाँ पे अगर चेंज कर देंगे सो पास्ट तो रहेगा ही नहीं ना. ऑब्वियसली ये ऑप्शन भी गलत हो गया. लास्ट ऑप्शन चेक करते हैं. नेम्स ऑफ द इंडियन स्ट्रीट शुड बी बेस्ड अपॉन द सजेशन जनरेटेड थ्रू द ओपिनियन. देखिए ओपिनियन पोल की पैसेज में कोई बात ही नहीं हुई है, ठीक है. वोटिंग, ओपिनियन पोल्स, ऐसी कोई बात नहीं हुई है, ठीक है. और ओपिनियन पोल से आपको पास्ट प्लस प्रेजेंट प्लस फ्यूचर का नहीं मिल सकता है. सो ये ऑप्शन भी गलत हो गया. तो ऑप्शन नंबर बी ही हमारा सही है, जो हम लोगों ने पहले करेक्ट माना था, दैट एवरी स्ट्रीट इन इंडिया शुड डिस्प्ले अ प्लेक दैट लिस्ट ऑल इट्स प्रीवियस नेम्स. प्रीवियस नेम्स डालेगा सो उससे क्या होगा, पास्ट भी प्रिक्योर रहेगा, आगे फ्यूचर के लिए भी हम लोग देख सकेंगे. इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर देना है आपको. मोस्ट अप्रिपेयर फॉर द सिटीजन्स टू लर्न हिस्ट्री क्यों होता है. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. मैं आपको इसके लिए 10 सेकंड का टाइम दूंगा, आप क्वेश्चन पढ़िए बस. आई गिव यू द आंसर, आप क्वेश्चन पढ़िए.
So the question is saying that which of the following option is the closest to the essence of passage. Essence मतलब क्या कह सकते हैं, essence मतलब जो मैंने आपसे कहा था ना, passage का essence लीजिए एक बार कि क्या वो कहना चाह रहा है. We can say that the glimpse कि एक idea, छोटे वर्ड में मैं बोलूँ तो एक idea, passage का idea लेना. Okay, तो कौन से options यहाँ पे closest है. Okay, history ऑप्शन नंबर ए पढ़ते हैं हम लोग. हिस्ट्री अनलाइक फिजिक्स डज नॉट हेल्प प्रिडिक्ट फ्यूचर. क्या ये कह रहा है कि हिस्ट्री फ्यूचर प्रिडिक्ट कर सकता है नहीं कर सकता है, ऐसा तो उसने कुछ नहीं कहा हिस्ट्री, बल्कि उसने कहा कि पास पढ़ेंगे तो कुछ फ्यूचर प्रिडिक्शन हो सकते हैं, लेकिन दे वर जरूरी नहीं हो, सही हो गलत हो डजंट मैटर. तो ये ऑप्शन अभी के लिए एम्बिगुअस है. History unlike physics does not help predict future. B option, history deals with long time periods. ये तो बिल्कुल नहीं है, इसको तो eliminate ही कर दीजिए, क्योंकि ये बहुत ही common word बोल रहा है और ये कोई essence नहीं दे रहा है passage का. और passage का essence ये भी नहीं होगा, because यहाँ पे history और physics की खाली बात कर रहा है, वो कह रहा है future नहीं, लेकिन वो ये कहना चाहता था author कि history जो है पास से वी नीड टू लर्न एंड इम्प्लीमेंट इन द फ्यूचर विदाउट कंसीडरिंग कि हिस्ट्री में क्या पास में क्या हुआ, द दोस थिंग्स दैट वर इन द पास्ट विल नॉट अप्लाई इन द फ्यूचर. उसने कुछ एग्जाम्पल्स भी प्ले किए थे वहाँ पे, डिस्प्ले किए थे. सो ये ऑप्शन तो गलत हो गया. अब अच्छा ऑप्शन नंबर सी. सो ऑप्शन नंबर सी अगर हम देखते हैं तो हिस्ट्री डॉक्यूमेंट्स द पास्ट इवेंट्स रिलेटेड टू स्पेसिफिक पीपल. हिस्ट्री डॉक्यूमेंट्स की पास्ट इवेंट रिलेटेड टू स्पेसिफिक पीपल्स, ये भी एसेंस नहीं है, बिकॉज ये कह रहा है हिस्ट्री डॉक्यूमेंट्स पास्ट इवेंट्स रिलेटेड टू स्पेसिफिक पीपल. नहीं, स्पेसिफिक पीपल की पास्ट इवेंट्स की सिर्फ बात नहीं, उसने ये भी कहा है कि फ्यूचर भी हमारा इससे इफेक्ट हो सकता है. किस तरीके से, मैंने अभी आपको पिछले ऑप्शन में बताया. और अगर ऑप्शन नंबर डी की बात करते हैं तो हिस्ट्री हैज़ अ पोटेंशियल टू मेक अस इक्लेक्टिक. अब सबसे पहली बात है, इसमें वर्ड आता है इक्लेक्टिक, इसकी मीनिंग क्या है. इक्लेक्टिक की मीनिंग है अ पर्सन हु लाइक्स और डिफरेंट काइंड्स ऑफ, एक सेकेंड, अ पर्सन हु लाइक्स डिफरेंट काइंड्स ऑफ थिंग्स. पर्सन जिसको बहुत सी चीजें करना पसंद है. सो हिस्ट्री हैज अ पोटेंशियल टू मेक अस डू डिफरेंट थिंग्स, मेनी काइंड्स ऑफ थिंग्स. बिल्कुल सही बात है, यही तो वो ऑथर कहना चाह रहा था कि हिस्ट्री में इतनी पावर है कि हम पास सीख कर आगे बहुत चीजें में इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि पास को ही फॉलो करते रहे. एग्जैक्टली. सो ऑप्शन नंबर डी इज द राइट आंसर. अब क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं. इसके लिए भी मैं आपको 10 सेकंड का टाइम दूंगा. I'll give you 10 seconds. You just go through the words. Go through the sentences. Students, I have a request. यहाँ पे थोड़ा लाइट और इंटरनेट का इश्यू आ गया आई थिंक. सो वीडियो अभी चलेगा आपका, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. आई मूव थोड़ा फास्ट, ठीक है, आई मूव अ बिट फास्टर. एंड इफ यू आर सीइंग द ऑप्शंस यू कैन जस्ट पॉज द वीडियो बिकॉज इट्स अ रिकॉर्डेड वन. यू कैन पॉज एंड थिंक ऑफ द ऑप्शंस योरसेल्फ, द आंसर्स, एंड देन यू कैन वेरीफाई बाय माय आंसर. ओके, सो क्वेश्चन नंबर थ्री. अ हिस्टोरियन सक्सेसफुली प्रिडिक्टेड a historian successfully predicted. अब पहले क्वेश्चन जरा यहां से पढ़ लेते हैं. ओके, विच ऑफ द स्टेटमेंट्स अबव इफ ट्रू वुड कॉन्ट्रडिक्ट द व्यू ऑफ द ऑथर. पहले मुझे स्टेटमेंट वो निकालने हैं जो कि ट्रू भी हो, अगर ट्रू है तो कॉन्ट्रडिक्ट द व्यू ऑफ द ऑथर, ऑथर के व्यू को कॉन्ट्रडिक्ट करें. ओके, द हिस्टोरियन सक्सेसफुली प्रिडिक्टेड अ पॉलिटिकल क्राइसिस बेस्ड अपॉन सिमिलर इवेंट्स ऑफ द लास्ट सेंचुरी. अगर ये स्टेटमेंट आप पढ़ेंगे तो ये स्टेटमेंट ट्रू तो है. बात की गई थी कि लास्ट सेंचुरीज में कुछ हुआ जिसकी वजह से सिमिलर इवेंट इन द लास्ट सेंचुरीज हुए, लेकिन ये ऑथर के व्यू को कॉन्ट्रेडिक्ट कर रहा है.
उसमें ये कहा गया था हिस्टोरियन सक्सेसफुली प्रेडिक्टेड अ पॉलिटिकल क्राइसिस, वहाँ पॉलिटिकल क्राइसिस की बात नहीं की गई थी, यहाँ पे कुछ और बात की जा रही है. ओके सो ये ऑप्शन तो करेक्ट हो गया. अब सबसे पहले आप ऑप्शन चेक कीजिए, तो ऑब्वियसली वन जो है बी में नहीं है और सी में नहीं है, दो तो अपने आप ही हट गए. अब बचा टू एंड फोर में आपकी यू हैव टू सी द ऑप्शन नंबर टू एंड ऑप्शन नंबर फोर होगी, थ्री अपने आप ही एलिमिनेट हो गया. ओके ऑप्शन नंबर टू, यूजिंग द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी डॉक्टर कुड डिसाइफर द माइक्रोब कॉजिंग द डिजीज. ये तो भाई उन्होंने कहा ही है कि फ्यूचर में डॉक्टर्स जो हैं कीमोथेरेपी वगैरह में एडवांस रेडिएशन थेरेपीज को फ्यूचर में अच्छा बना सकते हैं, तो वैसे ही ये भी कर सकते हैं, तो ये तो कॉन्ट्रडिक्ट नहीं कर रहा है, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया. लास्ट ऑप्शन ही बचता है हमारे पास, क्योंकि थ्री है पढ़ लेते हैं फिर भी. अ ट्राइब इन अंडमान लर्न्स टू प्रिडिक्ट epidemic outbreak by listening to the stories of how the ancestor predicted in the past outbreak. अब देखो क्या हुआ, एक ट्राइड बैंड अंडमान में उन्होंने कहा learn to predict the epidemic outbreaks by listening to the stories of how their ancestor predicted in the past. Past में जैसे उनके ancestors ने उसको predict किया था outbreaks को, वैसे ही उन्होंने stories पढ़ के उस चीज को implement किया है future में. ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, contradict कर रहा है, क्यों कर रहा है? क्योंकि राइटर ने ये कहा था कि पास की जो चीजें हैं वो जरूरी नहीं है, बल्कि जरूरी उन्होंने कुछ एग्जांपल्स भी दिए थे कि वो फ्यूचर में नहीं लग रही है, जैसे वर्ल्ड वॉर वाला एग्जांपल दिया, प्यूनिक वॉर वाला एग्जांपल दिया उन्होंने, हैनिबल्स टैक्टिक वाला. ठीक है, तो ये ऑप्शन जो है वो क्या कहते हैं राइटर के कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा है राइटर के व्यू को, तो ऑप्शन नंबर वन एंड फोर सही हो जाएगा, ये भी कट जाएगा. तो ऑप्शन नंबर डी इज द राइट आंसर. देखिए ये क्वेश्चन जो है बहुत ही अच्छे और कॉम्प्रिहेंसिव लेवल के क्वेश्चन है. अगर आपकी रीडिंग एबिलिटी नहीं अच्छी है तो आप ये क्वेश्चंस नहीं कर पाएंगे. ये क्वेश्चंस आप ये मान के चलिए कि जिपमैट लेवल के तो नहीं है ऑब्वियसली, ये इंदौर एंड रोहतक लेवल के हैं. आगे जो क्वेश्चंस आने वाले हैं उसमें आप जिपमैट सॉरी एंड सी यू टी भी इंक्लूड कर लेंगे आगे जो आने वाले हैं इसके बाद, नॉट दिस वन. अभी पैसेज की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, इसीलिए पैसेज वॉज अ गुड वन, इंदौर और रोहतक को के लिए बिल्कुल परफेक्ट पैसेज है. सो ऑप्शन नंबर डी इज द राइट आंसर. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ. क्वेश्चन नंबर फोर इज ऑल्सो अ पैसेज बेस्ड क्वेश्चन, बट ये आपका यहाँ पे पैसेज एबिलिटी नहीं चेक कर रहा है, ये आपका इंफ्रेंस एबिलिटी चेक कर रहा है कि आप तो कैसे एक ऑप्शन को क्वेश्चन से रिलेट कर पाते हैं, उससे कैसे एक व्यू निकालते हैं. ठीक है, आपकी स्किल चेक कर रहा है, एक्शन बेस्ड स्किल. पढ़ते हैं क्या है, आर्टिस्ट प्लानिंग फॉर अ हायर स्टडीज एंड फ्यूचर गोल्स इंक्लूड वर्किंग एज अ मैनेजर ऑफ अ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन डिजाइन टू प्रोवाइड असिस्टेंट टू असिस्टेंस to underrepresented populations. Aarti researched the mission statement of various colleges and discovered that college X, a small private college with a fee of rupees 8 lakhs per year, was dedicated to producing compassionate and curious leaders. Okay, college Y, a large institute with a fee of rupees 9 lakhs per year, promoted itself as a leading research facility. Okay, based on her research, she decided to apply to college X rather than college Y. Okay, the statement ends here. Question is, this is the question, which of the following option is the most likely explanation of the Aarti's decision? देखिए Aarti ने decision लिया, क्या लिया कि वो college X में apply करेगी, college Y में नहीं करेगी. अब ये जो डिसीजन उसने लिया है इसके पीछे क्या एक्सप्लेनेशन हो सकता है, मोस्ट लाइकली एक्सप्लेनेशन, वो मुझे इस ऑप्शन से हम लोग को बताना है. आओ लेट्स रीड द ऑप्शंस. सो ऑप्शन नंबर ए, अ डायरेक्ट रिलेशनशिप एग्जिस्ट बिटवीन द कॉलेज कॉस्ट एंड द क्वालिटी ऑफ द एजुकेशन इट प्रोवाइड्स. ऐसी कोई बात उसने स्टेटमेंट में नहीं कही है जहां पे कॉलेज कॉस्ट का डायरेक्ट रिलेशनशिप बताए वो एजुकेशन की क्वालिटी से, तो यहाँ तो ऑप्शन नंबर ही गलत हो गया. नाउ स्टूडेंट्स अप्लाई टू स्मॉलर कॉलेजेस सॉरी स्टूडेंट्स अप्लाई टू स्मॉलर कॉलेजेस दैट ऑफर मोर पर्सनलाइज्ड अटेंशन फ्रॉम द प्रोफेसर्स. देखिए यहाँ तक तो ठीक था,
लेकिन फिर भी उसके बाद ऑफर मोर पर्सनलाइज अटेंशन फ्रॉम दी प्रोफेसर, ऐसी कोई बात नहीं की गई है पैसेज में, पैराग्राफ में, सॉरी। ऑप्शन नंबर सी की मैं बात करूं तो अ लार्ज रिसर्च यूनिवर्सिटी कैन नॉट प्रिपेयर द स्टूडेंट्स फॉर अ करियर एज नॉन प्रॉफिट एग्जीक्यूटिव। देखिए यहाँ भी ये कह रहा है अ लार्ज रिसर्च यूनिवर्सिटी कैन नॉट प्रिपेयर द स्टूडेंट्स फॉर अ करियर एज अ नॉन प्रॉफिट एग्जीक्यूटिव। देखिए ये इसका इन्फ्रेंस निकल सकता है, वी कैन सी लाइक इन्फ्रेंस ऑफ दिस पैसेज, बट लेट इट अज्यूम करेक्ट फॉर अ वाइल, बट लेट सी ऑप्शन नंबर डी ऑल्सो। स्टूडेंट अप्लाई टू कॉलेजेस विद मिशन स्टेटमेंट्स, ओके, दैट अलाइन विद देयर गोल्स। देखिए नाउ सी द स्टेटमेंट गोल्स नॉन प्रॉफिट अंडर द रिसर्च मिशन स्टेटमेंट्स, बोथ ऑफ दीज वर्ड्स आर इन द पैसेज एंड दे अलाइंस विद द पैसेज ऑल्सो, सो ऑप्शन नंबर डी इज मोस्ट लाइकली द एक्सप्लेनेशन। दिस कुड ऑल्सो बी, अगर ऑप्शन नंबर डी ना होता यहाँ पे, सिर्फ तीन ही ऑप्शन होते तो वी कैन से C was a most likely explanation, लेकिन ऑप्शन नंबर डी है यहां पर, इसीलिए हम ये ऑप्शन नंबर डी को मार्क करेंगे। मूविंग फॉरवर्ड टू क्वेश्चन नंबर 5 ऑफ द डे, इट इज एन FIB क्वेश्चन, फिल इन द ब्लैंक्स, मल्टीपल FIB क्वेश्चन है, आप इसको पढ़िए, आई विल गिव यू अ 10 सेकंड विंडो। अच्छा कुछ स्टूडेंट्स मुझसे कह रहे थे कुछ दिन पहले कि सर आप इंग्लिश में क्यों पढ़ाते हो, मतलब हिंदी प्लस इंग्लिश मिक्स क्यों करते हो, व्हाई नॉट इंग्लिश ओनली। देखिए बिकॉज क्या है ना कि यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं एंड ऑल ऑफ देम आर नॉट गुड और कॉन्वेंट एजुकेटेड स्टूडेंट्स, बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स जो नॉर्मल कॉलेज से पढ़े हुए हैं, या हो सकता है बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स जो हिंदी मीडियम से भी पढ़े हों बट दे वॉन्ट टू डू एक्सेल इन देयर लाइफ। So obviously the video सबके लिए बन रहा है, so this is the thing, और बाकी content आपको English में मिल रहा है, so that will not be a problem। ये छोटी सी query का छोटा सा answer। Okay, so I think आप लोगों ने statement पढ़ लिया होगा, let's see what is the answer। Okay, sorry. The payoff from dash in education is so dash and dash that is almost dash as a predictor of economic change over a 5 to 10 year period. Sorry. देखिए the payoff from option check कीजिए, expenditure, productivity, expenditure, investment. I think the payoff from productivity तो नहीं होगा, let's cancel that. एक्सपेंडिचर हो सकता है या इन्वेस्टमेंट भी हो सकता है, सो ये तीन ऑप्शन अभी बनते हैं फिलहाल। द पे ऑफ फ्रॉम एक्सपेंडिचर और इन्वेस्टमेंट इन एजुकेशन इज सो, क्या है स्मॉल तो नहीं हो सकता ना, अगर एक्सपेंडिचर है तो स्मॉल हो सकता है, बताइए कौन कहता है स्मॉल हो सकता है, पॉज करके एक बार कॉमेंट में जरूर लिखिएगा। फिलहाल फास्ट तो नहीं हो सकता, कन्फर्म है, तो ऑप्शन नंबर सी भी यहाँ पे हट गया। अब बचता क्या है, एक वर्ड है एरेटिक, इसकी मीनिंग मैंने यहाँ लिखी साइड में, देख लीजिएगा, अभी बताता हूँ क्योंकि यहाँ पे ये वर्ड आया था तो मैंने सोचा कि एरेटिक दैट यू कैन नेवर बी श्योर ऑफ। ओके नाउ द पे ऑफ फ्रॉम एजुकेशन एक्सपेंडिचर इन द पे ऑफ फ्रॉम एक्सपेंडिचर इन एजुकेशन, अभी पहला वाला ऑप्शन लेके चल रहे हैं, इज सो स्मॉल एंड इनसिग्निफिकेंट दैट इट इज ऑलमोस्ट इररेलीवेंट एज अ प्रिडिक्टर ऑफ इकोनॉमिक चेंज ओवर, इररेलीवेंट यहाँ पे नहीं बैठ रहा है अभी तो फिलहाल, बैठ रहा बताइए बैठेगा, सो लेट्स कंसिडर दिस ऑप्शन करेक्ट। अब बचा ऑप्शन नंबर डी, लेट्स कंज्यूम दिस ऑल्सो ना, द पे ऑफ फ्रॉम इन्वेस्टमेंट, ओके इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर से ज्यादा अच्छा इन्वेस्टमेंट लग रहा है बिकॉज यहां इकोनॉमिक की बात कर रहे हैं, इन एजुकेशन इज सो स्लो,
गुड स्लो यहाँ सबसे बेहतरीन बैठ रहा है बिकॉज स्मॉल एक इन्वेस्टमेंट स्मॉल बन सकता है स्लो द पे ऑफ फ्रॉम इन्वेस्टमेंट इन एजुकेशन इज स्लो स्लो एंड इनसिग्निफिकेंट और प्रेडिक्टेबल क्या यूज होगा बताइए अब आप प्रेडिक्टेबल होगा यहाँ पे या इनसिग्निफिकेंट होगा The investment from the payoff from investment in education is so slow and predictable that it is almost irrelevant as a predictor of economic change over a 5-year to a 10-year period. So यहाँ पे predictable option match कर रहा है option number D the correct answer A cancel out हो जाएगा insignificant नहीं होगा predictable होगा तो मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट इज क्वेश्चन नंबर 6 एक सेकेंड ओके क्वेश्चन नंबर 6 या रीड द केयरफुली स्टेटमेंट केयरफुली रीड द स्टेटमेंट ओके दो ही थॉट हिमसेल्फ एज एन As and you abuse the person, his boss's abuse behavior made him talk. This ये statement है आप पढ़ लीजिएगा पहले लेकिन first of all we need to go through the options क्योंकि options ही बड़े तेड़े मिले हैं इसीलिए मैंने इन सब की मीनिंग यहाँ पे लिख के आपको दी है सो पहला वर्ड है नॉन चैलेंट क्या होता है नॉट फीलिंग और शोइंग इंटरेस्ट और एक्साइटमेंट अबाउट समथिंग मतलब लीस्ट कंसर्न अबाउट समथिंग नेक्स्ट वर्ड इज रिमोन्स्ट्रेशन रिमोन्स्ट्रेशन क्या होता है टू प्रोटेस्ट और कंप्लेन अबाउट समथिंग और समबडी प्रोटेस्ट और कंप्लेन अबाउट समबडी और समथिंग फिलोलिपिक क्या होता है अ बेटर रैंट रैंट मतलब क्या होता है ताना अ बेटर रैंट बेटर नहीं सॉरी अ बेटर रैंट अगेंस्ट समवन कड़वा ताना मारना किसी को वी कैन से दैट इन हिंदी इन हिंदी A feeling of weirdness or dissatisfaction. A feeling of weirdness. आप छोड़ दीजिए अब dissatisfaction याद रखिएगा बस Insouciant की मीनिंग होगी showing a casual lack of concern ही यहाँ शो कर रहा लेकिन casually. Okay. Now we need to put the word in the statement. Though he thought himself as an, I can see that as a non-interest or non-showing interest. नॉन चैलेंज पर्सन या नॉन चैलेंज लग जाएगा अब देखिए जैसे ही आपने नॉन चैलेंज लगाया आपके सारे ऑप्शन अपने आप ही हट गए नाउ दिस इज अ टाइम सेविंग टिप इससे आपका टाइम बचेगा एलिमिनेट यू डू नॉट नीड टू सी द मोर ऑप्शंस फिर भी हिज बॉसेस अब्यूज दो ही थॉट हिमसेल्फ एज एन नॉन चैलेंज पर्सन हिज बॉसेस अब्यूज बिहेवियर मेड हिम टॉक बैक हाउएवर As he engaged in an remonstration with his boss, okay, this is good. All he got in response was an philippic, a bitter rant, which only filled him with dissatisfaction. So, option number A correct hai, bilkul. Sare cheeze match kar rahi hai. Option number A is the right answer. Next, ye bhi ek स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन है जिसमें आपकी ग्रामर चेक होगी सो पढ़ते हैं अब इसमें कह रहा है अंडरलाइन वर्ड्स ठीक है अब अंडरलाइन वर्ड्स इसमें फिलहाल है नहीं चलिए मैं इसको कार्ड दे रहा हूँ ठीक है अब आप पढ़ लीजिए स्टेटमेंट विच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस कंटेन्स करेक्ट एंड मीनिंगफुल यूजेज ऑफ वर्ड्स अंडरलाइन हटा दीजिए यूजेज ऑफ वर्ड्स ओके नाउ विक्रम्स अप्रोच टू द प्रॉब्लम वाज यूनिक फ्रॉम द हरप्रीत्स ओके एंड ही हैडंट एक्सपेक्टेड नो क्रिटिसिज्म फ्रॉम हर अब देखिए सबसे पहली प्रॉब्लम सेंटेंस में क्या है अगर विक्रम की अप्रोच इतनी ही यूनिक थी तो यूनिक का मतलब तो सिंगल होता है इफ समथिंग इज सिंगल यूनिकली देन इट कैनॉट बी कंपेयर्ड तो हरप्रीत की यहाँ बात ही नहीं होनी चाहिए थी तो ऑप्शन नंबर ए ऑटोमेटिकली गलत हो गया ऑप्शन नंबर बी चेक करते हैं अगर हम सो विक्रम्स अप्रोच टू द प्रॉब्लम वाज डिफरेंट गुड यहाँ सही है
from her peers, but he hadn't expected no criticism from her. अब यहाँ पे ये लाइन, अब जरा फिर से यू नीड टू सी दिस लाइन एंड सॉरी टेढ़ी हो गई है, कोई बात नहीं, वन सेक, लेट मी मेक इट स्ट्रेट. ओके नाउ काफी स्ट्रेट है फिलहाल पहले से. ही हैडंट एक्सपेक्टेड नो क्रिटिसिज्म फ्रॉम हर, मतलब उसने एक्सपेक्ट नहीं किया था नो क्रिटिसिज्म फ्रॉम हर. ये कैसा स्टेटमेंट है, उसने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था और क्रिटिसिज्म भी नहीं एक्सपेक्ट किया, तो एक्सपेक्ट क्या किया था फिर. हैडेंट एंड नो आर द टू नेगेटिव वर्ड्स दैट कैन नॉट कम इन अ फ्रेज ट्वाइस. ऑप्शन नंबर बी आपका गलत हो गया. मूविंग फॉरवर्ड टू ऑप्शन नंबर सी, विक्रम्स अप्रोच टू द प्रॉब्लम वॉज डिफरेंट गुड फ्रॉम हर ट्रीट्स बट He had expected no criticism from her. This is right. यहाँ अभी दोनों चीजें सॉल्व हो रही हैं, अभी के लिए फिलहाल राइट लग रहा है. लेट्स सी ऑप्शन नंबर डी ऑल्सो. विक्रम्स अप्रोच टू द प्रॉब्लम वॉज यूनिक, फिर वही वर्ड है, ऑब्वियसली डी कलेक्ट हो जाएगा. ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर. क्यों राइट है फिर मैं बता रहा हूँ आपको. यहाँ पे पहली बात तो यूनिक की जगह डिफरेंट यूज किया गया है, डिफरेंट कंपेरिजन के लिए यूज करते हैं. But he hadn't expected. He had expected no criticism from her. Hadn't and no are the two negative words that cannot come together in a phrase. यहाँ पे इसको एक negative बनाया है, no and एक positive है had. Moving to the next question, number 8. A manager seeks approval for conducting a training program on the openness. Okay. बहुत सही. He puts forward the following arguments in favor of the program to his CEO. मैनेजर ने ओपननेस के बारे में कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम की बात की अपने CEO से एंड ही इज पुटिंग फॉरवर्ड सम आर्ग्यूमेंट्स इन फेवर ऑफ द प्रोजेक्ट एंड वी नीड टू रीड द क्वेश्चंस बिकॉज इट्स वेरी गुड क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग आर्ग्यूमेंट्स इज लीस्ट लाइकली टू हैव अ लॉजिकल फैलेसी. नाउ व्हाट इज द फैलेसी, फॉलेसी का आप लोग मीनिंग समझिए, रॉन्ग आइडिया आई रिटेन देयर कि आपको बार बार देखने में आसानी हो. विच ऑफ द फॉलोइंग आर्गुमेंट इज लीस्ट लाइकली टू हैव अ रॉन्ग लॉजिकल आइडिया. लॉजिकली रॉन्ग आइडिया चाहिए लेकिन लीस्ट लाइकली मतलब इनकरेक्ट होना चाहिए लेकिन कम से कम इनकरेक्ट होना चाहिए. इसका मीनिंग ये है मतलब वी कैन से दैट करेक्ट के पास में होना चाहिए लेकिन फुल्ली करेक्ट नहीं होना चाहिए. दोनों तरह इसमें हमको मैंने आपको समझा दिया. अब पढ़ते हैं ऑप्शंस. वी डिड अ पायलट ट्रेनिंग प्रोग्राम विद अ ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज पोस्ट द प्रोग्राम वन ऑफ द पार्टिसिपेंट वॉज ओपन टू द न्यू आइडियाज. अब देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है सेंटेंस में कि इन्होंने पायलट ट्रेनिंग प्रोग्राम करवा रखा था विद अ ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज एंड आफ्टर द प्रोग्राम द पार्टिसिपेंट्स वर ओपन टू द न्यू आइडियाज. अच्छा बहुत अच्छा इन्होंने दिया लेकिन जब करवा ही रखा है तो करवाने की जरूरत क्यों है फिर दोबारा, है ना. सो ये ऑप्शन तो गलत हो गया. अब ऑप्शन नंबर बी की बात करते हैं. दिस प्रोग्राम शुड बी गुड फॉर ऑर्गेनाइजेशन सिंस इट इज डिजाइन बाय अ लीडिंग कंसल्टेंट. अब देखिए क्या है इसमें प्रॉब्लम क्या है. दिस इज एन लॉजिकल फॉलेसी, मतलब ये लॉजिकल फॉलेसी है, करेक्ट है बिल्कुल, लॉजिकली गलत है ये. दिस प्रोग्राम शुड बी गुड फॉर ऑर्गेनाइजेशन सिंस इट इज डिजाइन बाय द लीडिंग कंसल्टेंट. अब देखिए लीडिंग कंसल्टेंट का फंडा क्या है ना कि लीडिंग कंसल्टेंट अगर ये प्रोग्राम डिजाइन कर रहा है तो इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि वो अच्छे से करेगा या खराब से करेगा, कंपनी के लिए करेगा कि नहीं करेगा, ओपननेस के ऊपर क्या करेगा ये नहीं बता रहा. उसने कहीं पर यह जस्टिफाई नहीं किया पूरे स्टेटमेंट में. जैसे यहाँ पे स्टेटमेंट में इसने जस्टिफाई किया कि पायलट ट्रेनिंग प्रोग्राम ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज के साथ हुआ था एंड वन ऑफ द पार्टिसिपेंट वाज ओपन टू द न्यू आइडियाज. अच्छी बात है यहाँ जस्टिफिकेशन था, यहाँ पे कोई जस्टिफिकेशन नहीं है इसीलिए ये स्टेटमेंट भी आपस में गलत हो जाता है लॉजिकल फैलेसी होने के बाद भी, लेकिन मोस्ट लाइकली नहीं है ना. ऑप्शन नंबर सी पढ़ते हैं हम लोग अखबार. इंटरनल स्टडी कंडक्टेड अक्रॉस द ग्रुप एंड लोकेशन शोड दैट द ओपननेस इंक्रीजेस इनोवेशन. अब देखिए इस ऑप्शन में क्या है, इंटरनल स्टडीज हुई हैं अक्रॉस द ग्रुप्स एंड लोकेशंस अलग अलग जगहों पे अलग अलग ग्रुप्स के बीच में एंड दिस शोड दैट ओपननेस इंक्रीजेज इनोवेशन. इससे इनोवेशन होता है, ठीक है.
अब यहां पे तो कहीं नहीं ऐसा लिखा है कहीं, है ना। सो अगर ये स्टेटमेंट देखा जाए तो ये करेक्ट है स्टेटमेंट, मतलब अगर मैं एक सीईओ को आर्गुमेंट दूंगा तो मैं इसी तरीके से दूंगा कि सर इंटरनल स्टडीज हुई हैं, मैंने अक्रॉस द ग्रुप करवाई हैं, कंडक्ट करवाई हैं, एंड द वेरियस लोकेशंस पे भी काम हुआ है, एंड जो रिजल्ट्स आए हैं उसकी वजह से है कि ओपननेस की वजह से इनोवेशन इंक्रीज होता है। सो ये करेक्ट है, अगर मैं एक आर्गुमेंट दूंगा तो ये बिल्कुल करेक्ट आर्गुमेंट होगा इन दोनों के बजाय। लेट्स सी ऑप्शन नंबर डी ऑल्सो। वी हैव ओनली टू ऑप्शन, वी कैन ईदर ट्रेन अवर एम्प्लॉयज ऑन द ओपननेस और सफर द कॉन्सिक्वेंसेस। ये तो स्टेटमेंट बिल्कुल ही वाहियात स्टेटमेंट है, बिल्कुल ही गलत है। क्यों है गलत? बिकॉज यू आर स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ योर सीईओ एंड यू आर गिविंग हिम टू ऑप्शंस, ईदर ट्रेन अवर एम्प्लॉयज और द सफर द कॉन्सिक्वेंसेस। ये तो बिल्कुल ही गलत है। सो अब यहां पे ये स्टेटमेंट गलत हो चुका था ऑलरेडी, ये स्टेटमेंट ठीक था लॉजिकल फैलेसी के हिसाब से, लेकिन ये स्टेटमेंट लॉजिकल फैलेसी को लीस्ट लाइकली नहीं मोस्ट लाइकली फॉलो कर रहा है, एंड दिस इज द करेक्ट स्टेटमेंट। और ये अगर मैं बात करूं तो अपने ट्रू नेचर के सबसे पास में है, ठीक है, लॉजिकल फैलेसी से सबसे दूर है, इसीलिए लीस्ट लाइकली है, और यही ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको नहीं समझ में आया है तो एक बार आप फिर से रिवाइंड करके इसको देखिएगा वीडियो को, बिकॉज ये क्वेश्चंस काफी अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, ये इंदौर लेवल का क्वेश्चन है ये, ठीक है, मैं लिखे दे रहा हूँ यहाँ पे, ये इंदौर लेवल का क्वेश्चन है, ये आपको रोहतक वोहतक में देखने को नहीं मिल सकता है, या फिर पेपर अगर टफ बन गया तो मे भी देखने को मिल सकता है, बिकॉज इट इज एन आर्गुमेंटेटिव बेस्ड क्वेश्चन, और ये आप कह सकते हैं कि क्रिटिकल रीजनिंग पार्ट होता है, उसका पार्ट है ये। तो आपकी क्रिटिकल थिंकिंग को इम्प्रूव करने के लिए या जज करने के लिए एग्जामिनर इस क्वेश्चन को डालता है पेपर में, ठीक है। और यहाँ पे आपको चार ऑप्शन सही लगेंगे, मैं फिर से एक्सप्लेन करने की कोशिश एक बार और करता हूँ, अगर किसी को प्रॉब्लम हो तो एक बार फिर से समझ सकता है। फैलेसी का मतलब था रॉन्ग आइडिया, ओके। स्टेटमेंट वन मैंने पहले बताया, पायलट प्रोग्राम हो चुका है तो फिर दोबारा कराने की कोई जरूरत नहीं, तो ये तो ऑब्वियसली गलत हो गया। ऑप्शंस वाला कि मैं बॉस को दो ऑप्शन दे रहा हूँ, ये भी गलत हो गया। अब इन दो स्टेटमेंट के बीच में लड़ाई होगी, ठीक है। ये जो स्टेटमेंट है यहाँ कह रहा है गुड परफॉर्मेंस डिजाइन बाय द लीडिंग कंसल्टेंट, कंसल्टेंट के द्वारा डिजाइन है, अच्छी बात है, ये लॉजिकल फैलेसी को भी फॉलो कर रहा है, लेकिन ये बिल्कुल ही तो लॉजिकल फैलेसी है, मतलब मोस्ट लाइकली है, लीस्ट लाइकली तो नहीं है ना, फॉल्स है अगर तो मोस्ट लाइकली फॉल्स है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, मैं अपने बॉस के सामने अगर खड़ा हूँ, आई एम स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ माई सी ई ओ एंड आई एम गिविंग एन आर्गूमेंट फॉर सम प्रोग्राम ऑन ओपननेस, द इंटरनल स्टडीज कंडक्टेड दैट आई हैव कंडक्टेड इंटरनल स्टडीज अक्रॉस द ग्रुप एंड लोकेशंस दैट शोड दैट ओपननेस इंक्रीजेज इनोवेशन, सो ही मे गेट टू अप्रूव द प्रोग्राम, ओके, एंड दिस इज द ट्रू। यहां मुझे फॉल्स निकालना था लेकिन मैंने निकाला ट्रू, एंड ट्रू विल बी द लीस्ट लाइकली। तो ये क्वेश्चन ही उल्टा है, इसमें ये कह रहा है कि मुझे पहले फॉल्स निकालना है, ठीक है, उसके बाद जो सबसे कम फॉल्स है वो ऑप्शन चूज करना है। तो अगर आप उल्टा सोचें तो जो सबसे ट्रू होगा वही ऑप्शन हो जाएगा, जो करेक्ट आर्गुमेंट देने की बात होगी सीए के सामने वही होगा ट्रू ऑप्शन, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल राइट आंसर होगा, इसका बी नहीं होगा, तो लेट इट मार्क क्रॉस, सी करेक्ट हो जाएगा, बी नहीं होगा। सो दिस इज ऑल फॉर टुडे, अगर आपको मजा आया हो तो प्लीज लाइक द सेशन। आप लोग लाइक नहीं करते, कमेंट नहीं करते, पता नहीं क्या करते हैं भगवान जाने, लेकिन हाँ अगर आप देख रहे हैं इसको, इफ यू आर सीइंग एंड वॉचिंग टिल द एंड, प्लीज लाइक दिस सेशन, बिकॉज आप लाइक करोगे तभी मुझे पता चलेगा कि कितने स्टूडेंट्स इस सेशन को इस तरीके से चाह रहे हैं और मैं मॉक सीरीज कंटिन्यू कर पाऊंगा आगे। बिकॉज अगर आप लोग नहीं चाह रहे हो तो ज़बरदस्ती मॉक सीरीज चलाने का कोई मतलब नहीं बनता ना, इफ स्टूडेंट्स आर नॉट वॉचिंग। अगर एक बच्चा भी आता है तो आई विल बी अपलोडिंग द मॉक एक बच्चे के लिए भी, भाई सिलेक्शन अगर एक बच्चे का भी होता है डजंट मैटर टू मी। सो आप लोग सेशन को लाइक करें और शेयर भी करें, एंड मैंने आपको डिटेल्स शेयर की थी आई एम ब्लास्टर्स के बारे में, सो ऐप आ गई है, आप उस पर जाके मॉक फ्री वाला लगाएं पहले, सबसे पहले तो जस्ट अटेंड द फ्री मॉक्स,
फ्री मॉक लगाने के बाद इफ यू डोंट हैव एनी अदर मॉक्स और इफ यू आर प्लानिंग टू गिव मोर मॉक्स टिल द एग्जामिनेशन देन यू कैन बाय 199 पर मंथ हमारी फीस है मॉक्स की. इसमें आपको आईपी मैट के मॉक मिल सकते हैं, सीयूटी के मिल जाएंगे अलग अलग, एंड और भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन है जैसे जिप मैट हो गया, रोहतक हो गया, इंदौर का अलग अलग, सबके अलग अलग है बिकॉज इन सबका जो एग्जाम पैटर्न है वो बहुत डिफरेंट है, डिफिकल्टी लेवल भी बहुत डिफरेंट होता है, इसीलिए सबके मॉक्स अलग अलग डिजाइन किए गए हैं और अलग ही अलग दिए गए हैं आपको. सो आपको भी प्रॉब्लम नहीं होगी लगाने में. बट फर्स्ट ऑफ ऑल आप फ्री मॉक्स को जरूर लगाइए बिकॉज एक फ्री मॉक तो आपको मिल ही रहा है ना लगाने के लिए, वो तो आप लगाइए कम से कम. एंड बाकी जो भी प्रॉब्लम हो आप दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं. यू कैन ऑल्सो व्हाट्सएप अस द प्रॉब्लम, इफ अगर क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम आ रही हो और समथिंग आप व्हाट्सएप कर सकते हैं. सबसे पहले कॉमेंट्स में डालिए आप, अगर उसके बाद भी तो कॉमेंट में रिप्लाई आपको तुरंत मिल जाएगा. टिल देन कीप लर्निंग, कीप स्माइलिंग. थैंक यू फॉर द सेशन. दिस इज निशांत श्रीवास्तव साइनिंग ऑफ. थैंक यू.